जय हिंद दोस्तों, मैं मलखन सिंह आपके लिए लाया एक और न्यू इम्पोर्टेंट वीडियो जो कि होने वाली है आपके सीआरपीएफ एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री से रिलेटेड। तो मैं आपको बता दूं, अभी एएस यानी सीआरपीएफ एएसआई और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री वाले जो रिटन एग्जाम चल रहे हैं, ठीक है, तो इसका मैं बताऊंगा आपका स्किल टेस्ट यानी आपका टाइपिंग टेस्ट के बारे में। टाइपिंग टेस्ट आपका क्या है, कैसे है, कितना है, ठीक है, और आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है, ये सारी चीजें मैं इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि आपके अभी एएसआई स्टेनो यानी सीआरपीएफ एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री के आपके रिटन एग्जाम चल ही रहे हैं जो कि आपके मार्च तक चलेंगे, ठीक है। और हाँ, अब मैं आपको बता दूं कि आज, ठीक है, आज 26 तारीख हो गई है, यानी तो काफी 4 दिन हो गए। 4 दिन के जो बच्चे एग्जाम दे के आ रहे हैं, ठीक है, सबका एवरेजिंग कहाँ आ रहा है, कितना आ रहा है, ठीक है। टेस्ट जाने आपका रिटन एग्जाम बहुत ज्यादा हार्ड आ रहा है, तो आप अपने आप को ये ना सोचें कि मैं इतना करके आया हूं, कि कुछ बंदे बोल रहे हैं कि मैं 90% करके आया हूं, 90% करके आया हूं, को बोल 85%, ठीक है। तो ठीक है, कोई कोई होगा एक आध, लेकिन इतना नहीं है जो बोल रहे हैं किसी का भी, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा एवरेजिंग में आपके 55 और 50, 55, 60 इतने से ज्यादा किसी के भी नहीं हो पा रहे हैं। एक तो सबसे फर्स्ट टाइमिंग, दूसरा उसमें जो प्रक्रिया बना दी है उन्होंने, ठीक है, कि एक सब्जेक्ट करने के बाद ही दूसरी सब्जेक्ट खुलेगी, तो वो चीज का कठिनाई आ रही है। तो इससे क्या हो रहा है, टाइम भी कवर नहीं हो पा रहा है, और जो बच्चे पहले एक साथ सारे क्वेश्चन भी देख लेते थे तो वो भी नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। आपको एक सब्जेक्ट करने के बाद दूसरी सब्जेक्ट में जाओगे। तो अब मैं आपको बताता हूं स्किल टेस्ट के बारे में। इसका स्किल टेस्ट कब होगा? आपका स्किल टेस्ट, ठीक है, जल्दी ही होगा। जैसे आपके एग्जाम खत्म होते हैं, ठीक है, वैसे ही आपका स्किल टेस्ट बिल्कुल होगा। और हाँ, एक और चीज, इसकी टाइपिंग में आप एकदम स्किल टेस्ट अपने टाइपिंग के लिए इतने जुट जाओ कि आप स्किल टेस्ट में बिल्कुल भी अपनी गलती ना महसूस कर पाओ। इसलिए आप स्किल टेस्ट बहुत हार्ड है इसका, ठीक है, इसका स्किल टेस्ट बहुत हार्ड है, मैं आपको बता के चल रहा हूं। वो आपके ऊपर है, आपने हिंदी चूज की है, इंग्लिश चूज की है, और आप वहां सेंटर पर जाओगे तो भी आपको इंग्लिश में टाइपिंग करनी है या हिंदी में टाइपिंग करनी है, ठीक है, वो आपके ऊपर है डिपेंड। ज्यादातर बच्चे इंग्लिश को ही चूज करते हैं क्योंकि उनका ज्यादातर शुरू से लेके लास्ट तक इंग्लिश में ही टाइपिंग करते रहते हैं, वो तो इंग्लिश को चूज करते हैं। तो वह अच्छी बात है, इंग्लिश वालों के 35 वर्ड हैं, ठीक है, और हिंदी वालों के लिए 30 वर्ड है प्रति मिनट, ठीक है, 1 मिनट में 35 वर्ड और 30 वर्ड, ठीक है। स्किल टेस्ट में ये है आपका, लेकिन है बहुत टाइप, ठीक, कठिन है आपकी टाइपिंग। और अब बताऊं मैं आपका कट ऑफ, ठीक है, आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। जो बच्चे, ठीक है, अगर एक्यूरेसी यानी बिल्कुल, जो बच्चा जनरल की बता देता हूं मैं आपको, 50 से 55 जिसके क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हैं, राइट हैं, तो वो अपनी बिल्कुल तैयारी कंप्लीट रखे, समझ रहे हो। जिसके 50 से 55 बिल्कुल जनरल वाले बच्चे के लिए 50 से 55 जिसके कंप्लीट क्वेश्चन हैं, वो बिल्कुल अपनी तैयारी रखे। ये चीज मैं बता दूंगा, मैं और बता रहा हूं आपको। और उसके बाद में ओबीसी, एससी, एसटी, ये तो अपनी बिल्कुल तैयारी रखे ही रखे, क्योंकि इनकी हमेशा पता ही आपको 3-4 क्वेश्चन डाउन में रहते ही हैं। तो इसी हिसाब से मैं आपको बता दूं, ओबीसी वालों को 48 से 52, जाने 48 से 52 हो सकते हैं, 53 हो सकते हैं, 46 भी हो सकते हैं ओबीसी के लिए, ठीक है। जिसके 46, 48 या 52 क्वेश्चन ठीक हैं, यानी
एवरेजिंग 50 के समथिंग में आ रहा है तो वो अपनी बिल्कुल तैयारी रखे, ठीक है। और बाकी SC ST वालों का तो है ही है, 45 से करीब 50 के समथिंग में जाएगी, ज्यादा नहीं जाएगी, तो अपनी बिल्कुल तैयारी रखें। वही ST वालों के लिए आपकी भी ज्यादा नहीं जाएगी, आपका 41-42 क्वेश्चन आपका ठीक है ना, तो आपको परफेक्ट बिल्कुल तैयारी आपकी टाइपिंग के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। आपको अगर आपके 45 तक, ठीक है, लास्ट है खिंच के 41, ठीक है, 41 जिसके हैं वो अपनी तैयारी जरूर रखे, बिल्कुल रखे, ठीक है, क्योंकि इससे ज्यादा कट ऑफ बिल्कुल नहीं जाने वाली है, क्योंकि काफी एवरेजिंग देखा जा रहा है, ठीक है। इतना टेस्ट जो हार्ड रख रहे हैं ना, एक तो आपकी करंट अफेयर, ठीक है, उसके बाद मैथ भी है, काफी इसमें मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चन है वो भी बहुत हार्ड हैं, जीके के बहुत हार्ड हैं, ठीक है। तो हिंदी भी इतनी नॉर्मल नहीं आ रही, हिंदी भी हार्ड है, तो क्वेश्चन बहुत हार्ड ही दिए हैं। तो आप अपनी बस तैयारी में जुटे रहें, टाइपिंग की तैयारी में, ठीक है, आप अपनी तैयारी में जुटे रहें। आपको जल्दी, जैसे आपका ये रिटन एग्जाम बिल्कुल समाप्त होते हैं तो आपको बिल्कुल जल्दी से जल्दी आपका टाइपिंग के स्किल टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। तो यही थी मेरी द्वारा जानकारी, आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। जय हिंद, जय भारत।